ये देखिए इसका साइज़ भी बड़ा है। ये देखिए बहुत बेहतरीन चीज़ है ये। बटन का लॉक सिस्टम है इसका, बहुत पूरा का पूरा इसका ओपन होता है ना, जो कैप है ना वो पूरा ओपन होता है इसका। बहुत बेहतरीन चीज़ है, कुछ शो कर देते हैं। ये देख लें, बहुत ही बेहतरीन चीज़ है ये। बाकी इसकी बटन में जो एलईडी जलेगी, इसको आप ऑन करेंगे तो बहुत प्यारी चीज़ है। 2 से 3 मिनट के अंदर इसके अंदर आपकी टी रेडी हो जाएगी। अंदर से बिल्कुल स्टील की बनी हुई है। साइज़ भी बहुत बेहतरीन है इसकी।